एक दिन अम्मी सहन में आटा गूंद रही थी। इतने में एक भूखा कुत्ता आया और रोटी के पेड़े को मुंह में दबाकर भाग गया। अम्मी ने पीछे से आवाज लगाई, ओ भूखे, कम से कम मांग तो लेते। कुत्ता जरा आगे जाकर रुक गया। उसने पेड़ा जमीन पर रखा और मासूम आंखों से अम्मी की तरफ देखने लगा। अम्मी ने सोचा कि शायद ये वाकई भूखा है। उन्होंने आहिस्ते हंसते हुए एक रोटी पकाई और कुत्ते को दे दी। कुत्ता खुशी खुशी दुम हिलाता हुआ खाने लगा। अम्मी ने कहा, भूख में चोरी करनी नहीं चाहिए, मांगने से सब कुछ मिलता है। सबक, जरूरत ईजाद की माँ है।